أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو، میں ہوں محسن رضا اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں VSSS ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل. دوستو، جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ جب بھی میری کوئی نئی ویڈیو یا لیکچر وغیرہ آئے تو وہ آپ لوگوں تک سب سے پہلے پہنچ سکے. دوستو، میں نے ایک نیا چینل 24/7 ٹیچر آن لائن شروع کیا ہے اور اس چینل کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جو آپ کے مشکل سبجیکٹ ہیں ان کے لیکچرز ریکارڈ کر کے آپ کو ان لیکچرز میں بھی سپورٹ کیا جائے. دوستو، آپ کا یہ جو سبجیکٹ ہے CS101، اس کے بھی لیکچر 24/7 ٹیچر آن لائن پہ اویلیبل ہیں. دوستو، اس کورس کے تین کیٹیگری کے اندر میں نے اس کو ڈیوائیڈ کیا ہے. ایک جو آپ کا تھیوریٹیکل پورشن ہے، دوسرا جو آپ کا HTML سے ریلیٹڈ پورشن ہے، اور تیسرا جو آپ کا جاوا سکرپٹ سے ریلیٹڈ پورشن ہے. اور اس چینل کے اوپر میں نے ان تینوں کیٹیگری کے حوالے سے تینوں کو الگ الگ کر کے ریپریزنٹ کیا ہے. تو آپ 24/7 ٹیچرز آن لائن پہ جائیے اور وہاں پہ جو آپ کے CS101 کے لیکچر ہیں اس میں HTML کے ہیں، جاوا کے ہیں، اور جو تھیوریٹیکل پورشن ہے، مطلب جو ٹرمینالوجیز ہیں یا جو ڈیفینیشنز ہیں، ان کے وہاں پہ لیکچرز اویلیبل ہیں. آپ ان سے بھی فائدہ اٹھائیں. اس چینل کا URL میں نے آپ کو اس ڈسکرپشن میں بھی ایڈ کر دیا ہے اور اس ویڈیو کے اختتام پہ بھی آپ کو نظر آئے گا، www.youtube.com/teachersonline4u. اس لنک پہ جا کے آپ یہ لیکچر سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. دوستو، آج کی یہ جو ویڈیو ہے یہ ہماری CS101 انٹروڈکشن ٹو کمپیوٹنگ کی جو اسائنمنٹ نمبر 3 آئی ہوئی ہے اس حوالے سے ہے. تو چلیے ہم سب سے پہلے اس اسائنمنٹ کی ریکوائرمنٹس کو دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ جب تک ہم ریکوائرمنٹس کو نہیں دیکھیں گے تو ہمیں سمجھ نہیں آئے گا کہ ہم نے کرنا کیا ہے. دوستو، یہاں پہ ہمیں دیا گیا ہے ہم نے ایک ویب پیج بنانا ہے. دا ٹائٹل آف دا ویب پیج شوڈ بی یور آئی ڈی، کہ جو اس کا ٹائٹل ہے وہ آپ کا آئی ڈی ہونا چاہیے. ٹیبل جنریٹر شوڈ گیٹ دا ٹیبل نمبر اینڈ ٹیبل لینتھ فرام دا یوزر، کہ آپ کو دو ان پٹ فیلڈ ہوں گی، ایک ٹیبل نمبر کی اور دوسرا ٹیبل لینتھ کی، وہ یوزر سے لے گا. اینڈ جنریٹ ٹیبل آف دیٹ نمبر اپ ٹو دا پرووائڈیڈ لینتھ ود جنریٹ بٹن. اور پھر آپ کا جو ہے وہ جو پرووائڈ کیا گیا ہے نمبر، اس کے حساب سے وہ ٹیبل پرنٹ کرے جہاں تک آپ کے یوزر نے لینتھ انٹر کی ہے. اٹ شوڈ آلسو کاؤنٹ ایون این آڈ ویلیو ان دا آؤٹ پٹ. اور پھر جو آپ کی آؤٹ پٹ آئی ہے اس میں سے ان پٹ ویلیوز، ایون ویلیوز اور آڈ ویلیوز کو الگ الگ کرے. اینڈ ڈسپلے دیز کاؤنٹ ان دیئر ریسپیکٹو فیلڈ، اور پھر اس حساب سے ان کو بھی پرنٹ کرے. اف یوزر ان پٹ ویلیو لیس دین ون، اگر ایک سے کم یوزر ویلیو انٹر کرتا ہے، اٹ شوڈ ناٹ جنریٹ ٹیبل، یہ ٹیبل جنریٹ نہیں کرے، بٹ ڈسپلے این الرٹ میسج ود انویلڈ ان پٹ، بلکہ ایک میسج آنا چاہیے کہ انویلڈ ان پٹ ہے. اف یوزر انٹر ا فلوٹ نمبر دین اٹ شوڈ اگنور ڈیسیمل پارٹ آف کیلکولیشن. پھر اگر فلوٹ نمبر ڈال دیا جیسے 2.5، تو وہ کیا کرے کہ ڈیسیمل پورشن جیسے 0.5 ہے اس کو اگنور کر دے، 2 کا ٹیبل پرنٹ کر دے. یو ہیو ٹو میک ٹو ٹیبل ود بارڈر. پھر آپ نے وہ ٹیبل بارڈر کے اندر پرنٹ کرنا ہے. فرسٹ ٹیبل ول بی ٹو ٹیبل روز آف ان پٹ، اینڈ سیکنڈ ٹیبل ول بی ٹو ٹیبل رو آف ان پٹ، اینڈ ون ٹیبل رو آف ٹیکسٹ ایریا. آپ نے دو ٹیبل بنانے ہیں، ایک کے اندر دو ان پٹ فیلڈ بنانی ہے، پھر دوسری ٹیبل کے اندر بھی ان پٹ فیلڈ بنانے کے بعد آپ نے ٹیکسٹ ایریا لینا ہے. یور آؤٹ پٹ شوڈ بی ڈسپلے ان سائڈ ٹیکسٹ ایریا، اور آپ کی جو آؤٹ پٹ ہے وہ ٹیکسٹ ایریا کے اندر آنی چاہیے، جس کے اندر 38 کالمس ہوں، 20 روز ہوں اور 2 کال سپین ہو. ہیڈنگ ٹیبل اینڈ بٹن شوڈ بی الائن ٹو دا سینٹر. آپ کی ہیڈنگ اور جو بٹن ہے وہ سارے الائن سینٹر ہونے چاہیے. اس کے بعد دو ریکوائرمنٹ اور بھی ہیں. یو آر ریکوائرڈ ٹو میک ڈیزائن اینڈ فارمیٹ آف آؤٹ پٹ ایز گیون بلو سیمپل. جو آپ کو نیچے سیمپل دیے گئے ہیں، آپ نے
इफ आप फिर देखें, ये हमें यहाँ पे नजर आ रहा है, इफ तरह एक टेबल जनरेटर लिखा हुआ है, सेंटर में दो इनपुट फील्ड हो, एक टेबल नंबर के लिए, एक टेबल लेंथ के लिए, फिर जनरेट का बटन हो, फिर टोटल इवन वैल्यूज आ जाएं, टोटल ऑड वैल्यूज आ जाएं और यहाँ पे आउटपुट आ जाए जिस तरह इस सेकंड स्क्रीन के अंदर आपको दिखाई हुई है। और अगर वो जीरो से लेस एंटर करता है तो फिर इनवैलिड इनपुट आ जाना चाहिए। हाउ एवर यू कैन चूज कलर स्कीम ऑफ योर ओन चॉइस, आपने कलर स्कीम जो है वो अपनी मर्जी से सेलेक्ट कर सकते हो। देन वाइट वाइट की जगह पे, बट बैकग्राउंड कलर ऑफ योर वेब पेज टेबल शुड बी डिफरेंट, और आपका जो बैकग्राउंड कलर है वो डिफरेंट होना चाहिए। तो दोस्तों इसको करने के लिए मैं आपको जो है किसी स्लाइड के ऊपर कोड नहीं बल्कि आपको लाइव ही कोड करके दिखाऊंगा और साथ साथ समझाऊंगा भी कि आपने ये असाइनमेंट जो है कैसे बनानी है। दोस्तों अगर आपने HTML सीखनी है और JavaScript सीखनी है या CS101 के जो डेफिनेशन या टर्मिनोलॉजीज दी गई हैं आपको वो समझ नहीं आ रही हैं, तो मेरा जो दूसरा चैनल है 24/7 टीचर ऑनलाइन, आप वहां पे जाइए, CS101 की सीरीज अवेलेबल है, आप वहां से फायदा उठाएं। वहां पे HTML के भी लेक्चर अवेलेबल हैं, आप HTML सीख सकते हो, और वहां पे JavaScript की भी मेरी एक सीरीज चल रही है तो वहां से आप JavaScript भी सीख सकते हो। तो आप 24/7 टीचर्स ऑनलाइन पे जाइए और इन तीनों सीरीज को सुन के आप CS101 में अच्छे नंबर ले सकते हो। असाइनमेंट की तरफ वापस आते हैं। असाइनमेंट जो है हमारी HTML की और जावा की है। जिन दोस्तों को नहीं आती वो मेरे दूसरे चैनल 24/7 टीचर ऑनलाइन पे जाके वो सीख सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपको पता है कि हम सबसे पहले नोटपैड ओपन करते हैं। नोटपैड ओपन करने के लिए मैंने स्टार्ट के बटन पे क्लिक किया और यहाँ पे लिखा जी नोट और नोटपैड आ गया। एंटर किया तो हमारे सामने जो है इस वक्त स्क्रीन के ऊपर नोटपैड आ गया। इसके अंदर मैं आपके सामने लाइव जो है सबसे पहले मैं आपको HTML का कोड करके दिखाऊंगा और फिर जो है हम लोग करेंगे इसके अंदर JavaScript को ऐड, और जहां जहां पे चेंजेस रिक्वायर्ड होंगी वो भी मैं आपको सारे के साथ बताता चल जाऊंगा। हम HTML शुरू करते हैं। HTML लिखा हम, ये बेसिक टैग हैं, इसके मैं कॉपी करके एंड के ऊपर पेस्ट कर लेता हूं और फ्लैश लगाकर HTML को साथ ही मैंने क्लोज कर लिया। आप जो भी टैग ओपन करें उसके साथ क्लोज करते जाया करें। हेड लिखा जी, हेड के टैग को भी हमने साथ ही जो है क्लोज कर दिया बैक फ्लैश लगाकर। इसके बाद हमने जो है हेड के बाद होता है हमारा बॉडी का पोर्शन, बॉडी को भी हमने ओपन किया और फिर बॉडी के टैग को भी हमने HTML जहां पे हमने क्लोज किया है वहां पे जाके बॉडी के टैग को भी हमने क्लोज कर दिया। अब इसके दरमियान देखें हम हेड के साथ टाइटल लगाएंगे, टाइटल, और यहाँ पे हम डालेंगे अपना टाइटल, और टाइटल को भी मैं क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे हमने टाइटल को भी क्लोज कर दिया है और इसके दरमियान जो है हम टाइटल लिखेंगे। टाइटल जो है फिल वक्त मैं अपने चैनल का नाम लिख रहा हूं, आप लोग जो है यहां पे अपना व्यू का आईडी लिखेंगे। जैसे मैं लिखता हूं VIR वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज, और आगे स्लैश डालकर मैं डाल लेता हूं YouTube चैनल। आपने इस टाइटल की जगह पर अपना VU का आईडी लिखना है। और ये हमारा टाइटल हो गया हेड के बाद, और उसके बाद हम बॉडी वाले पोर्शन के अंदर आ जाते हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हम जो है सिर्फ अभी HTML करेंगे, इसके अंदर मैं जावा का आपको अभी नहीं बता रहा। तो जावा स्क्रिप्ट जो है वो मैं आपको एंड में बताऊंगा। उसको भी ऐड करने के लिए दो जगह हैं, या तो आप उसे हेड वाले पोर्शन के अंदर इंक्लूड कर दें और बॉडी में कॉल कर लें, या बॉडी के अंदर ही इंक्लूड करके बॉडी के अंदर ही कॉल कर लें। तो ये अब आप लोगों की मर्जी है कि आपने हेड वाले पोर्शन के अंदर रख के बॉडी में अंदर कॉल करना है या बॉडी के अंदर रख के आपने बॉडी के अंदर ही कॉल करना है। तो सबसे पहले बॉडी शुरू करने से पहले मैं इस पेज को जो है वो सेव कर लेता हूँ। फाइल पे गए, फाइल पे जाने के बाद इस पे आपने सेव पे क्लिक करना है।
सेव पे क्लिक करने के लिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जी असाइनमेंट नंबर 3, और शुरू में डाल देते हैं CS101 इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग। ये डालने के बाद आप डेस्कटॉप का पाथ सिलेक्ट करें और एंड के ऊपर आपने जो है .htm या .html ये लगाना नहीं भूलना। अगर आप ये नहीं लगाएंगे .html तो आपकी ब्राउजर की तरह फाइल जनरेट नहीं होगी। मैं इसको सेव करता हूं। सेव करने के बाद डेस्कटॉप के ऊपर देखें, ये हमारी एक जैसे आपका क्रोम का ब्राउजर है या फायरफॉक्स का अगर आपके सिस्टम में इंस्टॉल है या इंटरनेट एक्सप्लोरर का है तो उस टाइप की एक फाइल बन जाएगी। जब आप इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक वेब पेज ओपन होगा। अब यहाँ पे देखें उसके टाइटल के अंदर वही वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज यूट्यूब चैनल लिखा हुआ। अब कुछ दोस्तों का ये ऐसे फाइल बन जाती है और उनको पता नहीं होता इसका करना क्या है, तो अब अगर उन्होंने HTML का कोड देखना हो तब भी उन्हें नहीं पता होता। तो आप लोगों की ये फाइल जो जनरेट हुई है आप लोगों ने यही सबमिट करनी है, और अगर आप इसके अंदर दोबारा कुछ एडिशन करना चाहते हैं तो आप इसे राइट क्लिक करें और जाके ओपन विद नोट पैड पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये दोबारा नोट पैड के अंदर इस तरह से आपका कोड जो है वो ओपन हो जाएगा। तो फिल वक्त हम अपनी उसी HTML वाली फाइल के अंदर आ जाते हैं जो हमारी ऑलरेडी ओपन है। तो इस तरीके से वो फाइल को दोबारा ओपन करके उसके अंदर दोबारा कोड करके सेव करके बंद कर सकते हैं, क्योंकि जब ये वो फाइल बन जाती है तो फिर वो कहते हैं कि सर हम कोड किधर करें, तो ये आप इस तरीके से नोट पैड के अंदर कर सकते हो। अब बॉडी आ गई। बॉडी के अंदर हमें जो है दो चीजें रिक्वायर्ड है, एक बीजी कलर, क्योंकि हमें कलर स्कीम उन्होंने बताई थी। हम जो है बीजी कलर इज इक्वल टू इनवर्टेड कॉमास के अंदर में डाल देता हूं जी स्काई ब्लू, कि हमारा स्काई ब्लू होना चाहिए, और इसको मैं कर देता हूं जी पूरी की पूरी को यहाँ पे जो है अलाइन कर देता हूं ALIGN अलाइन इज इक्वल टू सेंटर, कि हम जो भी काम करेंगे वो हमारा सेंटर के अंदर आ जाएगा। हम इसको सेव करते हैं, इसके अंदर आउटपुट चेक करवाता हूँ। ये देखें पेज हमारा जो है वाइट है, इसको रिफ्रेश किया तो ये हमारा स्काई ब्लू हो गया। तो आप अपनी मर्जी से कोई भी कलर पिंक या कुछ और यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम जो है एक हेडिंग लेते हैं H1 की, और हेडिंग के टैग को हम साथ ही क्लोज कर लेते हैं। इसको कॉपी करके मैंने पेस्ट किया, बैक स्लैश के साथ क्लोज कर दिया। अब इस हेडिंग के अंदर जो है हमने लिखना है टेबल जन रेटर, कि हम टेबल जनरेट करवा रहे हैं तो टेबल जनरेटर मैंने लिख दिया। टेबल जनरेटर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ विद मोहसिन रजा। सेव किया और इसको मैं आके जब रिफ्रेश करता हूँ तो देखें यहाँ पे सेंटर के अंदर टेबल जनरेटर विद मोहसिन रजा आ गया। अब आगे हम इसके अंदर कोड करते हैं। यहाँ पे फिर हम एक टेबल शुरू करेंगे जैसे हमें रिक्वायरमेंट दी गई है। हमने लिखा टेबल, टेबल का टैग हमने शुरू किया। टेबल का टैग शुरू करने के बाद हम इस टेबल को जो है एक आईडी लगा देते हैं। फिर हम उस आईडी की मदद से जो है जावास्क्रिप्ट के अंदर इस टेबल को एक्सेस कर सकेंगे। तो मैंने लिखा जी टेबल, और यहाँ पे मैंने लिखा उसका आईडी इज इक्वल टू, और आईडी जो है वो मैंने TBL लगा दिया। आईडी लगाने के बाद फिर मैंने इसको कहा ALIGN अलाइन इज इक्वल टू सेंटर, और यहाँ पे टेबल को जो है मैंने CENTER सेंटर, और फिर टेबल का टैग भी आपने क्लोज करना है। वो मैं यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाके टेबल बैक स्लैश लगा के TABLE टेबल इसको क्लोज कर लिया। इसको मैंने सेव किया, अभी वहां पे कुछ नहीं आएगा। और उसके बाद फिर हमने एक TR शुरू की नई, मतलब टेबल रो। टेबल रो को भी मैं क्लोज कर लेता हूँ। अब इस टेबल बैक स्लैश लगा के अब इस टेबल रो के अंदर जो है हम लोगों ने अपनी सेल्स बनाने हैं। फर्स्ट सेल बनाते हैं जी TD से जो है वो सेल बनते हैं, और यहाँ पे बैक स्लैश लगा के मैंने फर्स्ट TD को भी क्लोज कर दिया। जैसे ही आप कोई HTML का टैग लगाते हैं बैक स्लैश लगा के आप उसको क्लोज जरूर करें, उससे फायदा ये होगा कि आप जो है भूलेंगे नहीं। यहाँ पे मैंने लिखा जी एंटर टेबल नंबर,
कि आप जो है सबसे पहले टेबल नंबर एंटर करें। यहाँ पे मैं इसको सेव करके आपको आउटपुट दिखाता हूँ कि यहाँ पे एंटर टेबल नंबर आ गया है। आगे यहाँ पे हमें टेबल नजर नहीं आ रहा, तो वो हम बी ओ आर डी ई आर बॉर्डर इक्वल्स, और यहाँ पे मैं वन कर देता हूँ, सेव किया तो यहाँ पे देखें एंटर किया तो ये हमें टेबल बॉर्डर भी नजर आने लग गया। यहीं पे आप उसका कलर वगैरह भी टेबल का अगर सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके बाद हमने सेकंड टीडी देना है, सेकंड टीडी जो है हम लोग देते हैं टीडी, और उसके बाद यहाँ पे इनपुट फील्ड बनानी है तो वो हम लिखेंगे इनपुट टाइप इज इक्वल टू, और इन्वर्टेड कॉमास के अंदर हम डाल देते हैं जी टेक्स्ट, और टेक्स्ट डालने के बाद हम इन्हें यहाँ पे इनपुट फील्ड को जो है वो क्लोज कर देते हैं, और उसके साथ ही हमारा जो टी डी है उसको भी ब्लैक बैक स्लैश लगा के क्लोज कर देते हैं, तो इससे हमारी टेक्स्ट फील्ड बन जाएगी। और यहाँ पे जब मैं आके रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे देखें टेक्स्ट फील्ड बन गई है। उसके बाद इसी तरह हमने जो है दूसरी एक टेक्स्ट फील्ड बनानी है, तो मैं ऊपर वाली ही इसी टेबल रो तक जो है इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद मैं नीचे पेस्ट करता हूँ तो इससे हमारी एक नई रो बन गई, और इसके अंदर हमने लिखना है टेबल नंबर की बजाय टेबल लेंथ। तो यहाँ पे जो है सिर्फ मैं लेंथ लिख देता हूँ, एल ई एन जी टी एच लेंथ। इसको सेव किया, सेव करने के बाद दोबारा जब हम अपने वेब पेज को रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे देखें दो हमारे पास जो फील्ड जैसे हमें असाइनमेंट में दिखाई गई हैं ऐसे बन गई हैं। अब हमने बनाना है बटन, तो हम बटन बनाते हैं, दोबारा वापस अपने उस कोड पे आते हैं और यहाँ पे एक नई जो है हम रो लेंगे, तो उसी को मैं ऊपर वाली को कॉपी कर लेता हूं और नीचे आके पेस्ट कर देता हूं। अब यहां पे देखें हमें सिर्फ जो है एक जो है टी डी चाहिए, तो दूसरा जो टी डी है उसको जो है मैं डिलीट कर देता हूं। यहां पे हमने एक बटन चाहिए तो हम जो है सबसे पहले उस टी डी के अंदर लगाएंगे कॉल स्पैन, कॉल एफ पी एन स्पैन, कॉल स्पैन इक्वल्स टू के ऊपर से देखें हमें इस टेबल के अंदर दो कॉलम आ रहे हैं, एक जिसके अंदर ये टेक्स्ट लिखा हुआ है, एक जिसके अंदर ये इनपुट फील्ड है, तो हमने इन दोनों को मर्ज करके बटन जो है अगली फील्ड के अंदर दिखाना है। तो हम यहाँ पे कॉल स्पैन इक्वल्स मैंने टू डाला कि वो इन दोनों को मर्ज कर दे, और फिर इनपुट टाइप इज इक्वल टू टेक्स्ट की बजाय हम लोग जो है यहाँ पे इनपुट टाइप की जो है वो बटन लेंगे, बी यू डबल टी ओ एन बटन लिखेंगे तो आपके सामने जो है वो बटन बना हुआ आ जाएगा। यहाँ पे देखें ये बटन बना हुआ। अब हमने क्या करना है, इसको हमने अलाइन करना है, ए एल आई जी एन अलाइन इक्वल्स, और इसको हमने सी ई एन टी ए आर सेंटर कर दिया कि हमारा जो बटन है वो सेंटर के अंदर अलाइन होना चाहिए। देखें यहाँ पे ये सेंटर के अंदर आ गया। अब देखें उस बटन के ऊपर हमें जो असाइनमेंट में बताया गया है वो लिखा हुआ आना चाहिए टेबल जनरेटर, तो हम डालेंगे इसकी वैल्यू इक्वल्स, और यहाँ पे हम लिखेंगे टेबल जी ई एम ई आर ए टी ई टी ओ आर जनरेटर, यहाँ पे हमारा टेबल जनरेटर जो है वो आना चाहिए। हमने इसको सेव किया, दोबारा जाके रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे देखें ये टेबल जनरेटर का हमारे पास एक बटन आ गया। अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पे हमारे पास ये एक टेबल जो है वो यहाँ तक ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाता है। अब हम दूसरी टेबल बनाते हैं, दूसरी टेबल बनाने के लिए उन दोनों के दरमियान स्पेस डालने के लिए मैंने बी आर लगाया, हम पी का टैग भी यूज कर सकते हैं, दोबारा बी आर लगाया और एंटर एंटर कर दिया। अब हमने दोबारा एक टेबल बनाना है तो वो हमने टी ए बी एल ई टेबल लिखा, और इसको भी जो है मैं ए एल आई डी एक लगा देता हूं ताकि हम उस टेबल के आईडी से फिर उसको एक्सेस कर लेंगे, और यहाँ पे टी बी एल टेबल, और इसको मैंने किया जी हमारा अलाइन इक्वल सेंटर, ये हमारा टेबल जो है वो सेंटर में हो जाएगा। अब मैं इस टेबल को भी क्लोज कर लेता हूँ, इसके बाद एक एंटर डाल देते हैं ताकि ऊपर वाला टेक्स्ट हमें क्लियर नजर आए जो मैं टाइप कर रहा हूँ, तो हम बैक फ्लैश लगा कर टेबल के टैग को जो है वो क्लोज कर लेते हैं, इससे हमारा जो है एक और टेबल जनरेट हो जाएगा। और यहाँ पे वही अगर आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो बॉर्डर लिख के इक्वल्स लगा के इन्वर्टेड कॉमास के अंदर वन टाइप कर देंगे तो आपका बॉर्डर बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है हम लोगों ने फिर दोबारा दो इनपुट फील्ड दिखानी है,
वो इनपुट फील्ड दिखाने के लिए हम वही एक TR शुरू करेंगे। TR को जो है इसको मैं कॉपी करके नीचे पेस्ट करके क्लोज कर देता हूं ताकि हमारी जो टेबल रो है वो बन जाए। उसके बाद हम उसी के अंदर एक TD शुरू करेंगे। TD के अंदर जो है साथ बैक फ्लैश लगा के उस TD को जो है फिर मैं साथ ही क्लोज कर दूंगा ताकि हमारा जो है वो क्लोज हो जाए। तो यहाँ पे क्लोज होने के बाद फिर हमने उसके अंदर लिखनी है जो चीज़ें हमें चाहिए। तो हम यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे टोटल नंबर ऑफ इवन रोज, टोटल इवन इवन रोज, टोटल इवन रोज आ गई। और उसके बाद जो है हम लोगों को एक इनपुट फील्ड चाहिए जिसके अंदर वो टोटल इवन हमारी जो है रोज जो है वो रखी जाएंगी। और उसके लिए हम एक और टीडी लेते हैं, इसको साथ ही मैं क्लोज कर देता हूं। और इसका इनपुट फील्ड लेने का आप लोगों को पता है कि इनपुट इनपुट टाइप इज इक्वल टू टेक्स्ट, ये लिखने के बाद हम इस एंगल ब्रैकेट को भी क्लोज कर देते हैं। अगर आप लोगों को दोस्तों HTML की पहले कोई आइडिया नहीं है तो आप मेरे चैनल 24/7 पे जाइए और वहाँ पे मेरा HTML का कोर्स अवेलेबल है और JavaScript का अलग अवेलेबल है और CS101 का अलग से अवेलेबल है जिसके अंदर आपकी डेफिनेशन और टर्मिनोलॉजीज हैं। तो आप इन तीनों सीरीज को देखेंगे तो आप CS101 के अंदर अच्छे नंबर गेन कर सकते हैं। तो हमने ये एक इनपुट फील्ड बनाई, इसको मैंने सेव किया। हम इसकी आउटपुट चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखें, ये हमारे पास एक और टेबल बन गया, उसके अंदर टोटल इवन रोज आ गई और फिर हमारे पास उसकी इनपुट फील्ड आ गई जिसके अंदर हमने वो रोज जो है वो प्रिंट करवानी है। उसके साथ ही हम लोग इस इनपुट फील्ड का नेम वगैरह भी रख सकते हैं, लेकिन अभी चूंकि मैं जावास्क्रिप्ट के पोर्शन की बात नहीं कर रहा तो इसलिए हम यहाँ पे कुछ भी नहीं करेंगे। मैं सिर्फ आप लोगों को HTML सिखा रहा हूँ। हमने एक और रो इसके अंदर इंसर्ट करनी है। वो रो इंसर्ट करने के लिए हमें फिर से जो है एक ऊपर वाली ही रो को मैं नीचे कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने कॉपी कर लिया है और यहाँ पे हमने टोटल इवन की बजाय ऑड लिखना है, तो ODD ऑड लिख के रोज कर दिया, सेव किया। सेव करने के बाद हम दोबारा वापस अपनी ब्राउजर वाली फाइल में जाते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो देखें हमारे पास ये इनपुट फील्ड्स बन गए। उसके बाद हम लोगों ने उसी के अंदर अगली रो लेनी है। अगली रो के अंदर हम लोगों ने लेना है टेक्स्ट एरिया और टेक्स्ट एरिया के अंदर जो है फिर हमने बाकी का काम करने। TR एक टेबल रो नई ली, उसको कॉपी नहीं कर रहा क्योंकि हमें उसके अंदर इनपुट फील्ड दी गई है और हमने लेना है टेक्स्ट एरिया। तो इसको मैंने बैक स्लैश लगा के सेव किया और बैक स्लैश लगाने के बाद अब यहाँ पे मैं लेता हूँ जी एक TD। अब TD ऊपर देखें हमारे पास दो TD हैं, मतलब दो कॉलम हैं या दो सेल्स हैं। हमने उन दोनों को मर्ज करके उसके अंदर एक टेक्स्ट एरिया दिखाना है। तो मैं फिर यहाँ पे कॉल स्पैन एक टैग यूज करके उन दोनों को मर्ज करने के लिए इज इक्वल टू 2 के ऊपर जो दो कॉलम आ रहे हैं आपके इसी टेबल के अंदर उनको मर्ज कर दो। और मर्ज करने के बाद फिर हम एक टैग यूज करते हैं जिसको हम कहते हैं टेक्स्ट ARE एरिया। टेक्स्ट एरिया का टैग यूज करेंगे। टेक्स्ट एरिया का टैग यूज करने के बाद जो है हम एक टेक्स्ट एरिया का टैग जो है उसको क्लोज कर देंगे। हमने इसको कॉपी किया और इसको क्लोज कर दिया बैक फ्लैश लगा के। इसको मैंने सेव कर दिया। सेव करने के बाद अब हम इस TD को भी बैक फ्लैश लगा के क्लोज कर देते हैं। हमारा TD क्लोज हो गया। हम जाते हैं अपनी आउटपुट वाली ब्राउजर के अंदर, इसको रिफ्रेश किया तो यहाँ पे देखें एक टेक्स्ट एरिया बन गया। अब असाइनमेंट के अंदर हमें इसकी रिक्वायरमेंट भी दी गई है कि वो टेक्स्ट एरिया के अंदर रोज कितनी होनी चाहिए और कॉलम्स कितने होने चाहिए। तो मैं असाइनमेंट वाली फाइल में देखता हूं कि हमारी रो देखें कॉलम जो है वो 38 है, रोज जो है 20 है। तो और उसके बाद कॉल स्पैन का मैंने आपको यूसेज बता दिया है। अब 38 कॉलम और 20 रोज लेनी है। तो हम दोबारा वापस अपनी नोटपैड फाइल के अंदर आते हैं और जहां पे आपने टेक्स्ट एरिया का टैग जो है यूज किया है वहां पे आपने सबसे पहले रोज इज इक्वल टू वो आपने डालनी है 20 और उसके बाद कॉलम CULUMN कॉलम डाल के और फिर आपने जो है
रोव के बाद कॉल्व, कॉल्व डाल के कॉल्व इक्वल्स वो हमारे हैं इन्वर्टेड कमाव के अंदर आपने डालना है 38। जब आप ये डाल देंगे उसके बाद आपने इसको सेव करना है, सेव करने के बाद जब आप इसको रिफ्रेश करेंगे तो आपके पास ये ऐसे बन जाएगा। यहाँ तक आपका जो है ऑलमोस्ट HTML का जो कोड है वो कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों HTML का कोड कंप्लीट करने के बाद आपने क्या करना है, अब डालना है हमने इसके अंदर जावा स्क्रिप्ट का पोर्शन। अब जावा स्क्रिप्ट का जो पोर्शन है, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आपका जो ये हेड वाला पोर्शन दिया गया, यहाँ पे भी आप इंसर्ट कर सकते हो, और या जहां पे आपका HTML का कोड खत्म हुआ है बॉडी खत्म होने से पहले यहां पे, तो यहां पर भी आप HTML का कोड जो है इंसर्ट कर सकते हो। तो मैं जो है इसको फॉर द टाइम बीइंग नीचे इंसर्ट करूंगा और फिर आपको उसको ऊपर कॉल करके दिखाऊंगा। तो आप जो है हेड के अंदर भी इंक्लूड कर सकते हो। अब ये आप लोगों की मर्जी है कि जहां पे मर्जी आप जावास्क्रिप्ट का कोड इंसर्ट कर लें। जावास्क्रिप्ट का कोड इंसर्ट करने से पहले दोस्तों हमने ये जितनी भी इनपुट फील्ड बनाई हैं या ये जो बटन बना है, इन सब को हम एक आईडी असाइन कर देते हैं ताकि जावास्क्रिप्ट के अंदर हम उस आईडी के जरिए इन सारी फील्ड को एक्सेस कर सकें। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले हमारी जो इनपुट फील्ड है वो हमारी है इनपुट नंबर वाली। तो वो यहाँ पे देखें इनपुट नंबर वाली जो है हमें कहाँ पे दी गई है, यहाँ पे देखें ये रही जहां पे लिखा हुआ है जी एंटर टेबल नंबर। यहाँ पे जो है इसको मैं डाल देता हूँ जी आईडी इज इक्वल टू, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ जी टेक्स्ट और नंबर। टेक्स्ट नंबर जो है वो यहाँ पे टेक्स्ट नंबर। अब इस टेक्स्ट नंबर के आईडी से जो है मैं इस फील्ड के अंदर जो वैल्यू है वो जावास्क्रिप्ट के अंदर एक्सेस कर सकता हूँ। इसी तरह जो आपने दूसरी इनपुट फील्ड बनाई है, यहाँ पे देखें जहां पे एंटर टेबल लेंथ लिखा हुआ है, यहाँ पे जाके इसका भी आपने आईडी इज इक्वल टू यहाँ पे उसका आईडी डाल देना है, ताकि आप जो है उस आईडी की मदद से फिर इस फील्ड की इस फील्ड को या इस फील्ड के अंदर जो वैल्यू है आप उसको जावास्क्रिप्ट के अंदर गेट कर सकें। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ LEN GTH लेंथ और नंबर इस आईडी की मदद से। अब देखें टेक्स्ट नंबर और ये लेंथ नंबर इस आईडी की मदद से जो है फिर हम इनको वहां पे एक्सेस करेंगे और मैं आपको एक्सेस करके दिखाऊंगा। उसके बाद है जी हमारा बटन। बटन के ऊपर क्या करना है, बटन के ऊपर हम लोगों ने एक फंक्शन कॉल करना है जिस फंक्शन की मदद से वो टेबल जनरेट होगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ ऑन CLICK ऑन क्लिक, और यहाँ पे मैं एक फंक्शन कॉल कर लेता हूँ जिसका नाम मैं रखता हूँ जी प्रिंट टेबल, और ये फंक्शंस की हमारी ब्रेसिव आ गई, और इसको हम जो है सिंगल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर हम फंक्शंस को लिखते हैं। तो यहाँ पे मैंने फंक्शंस को कॉल कर दिया कि जब हमारा ऑन क्लिक कि हमारा जो बटन बना हुआ है उसके ऊपर क्लिक हो तो उसके नतीजे में हमारा टेबल जनरेट होना चाहिए। उसके बाद हमारी जो अगली इनपुट फील्ड थी वो थी टोटल इवन रोज वाली यहाँ पे। तो इस इनपुट फील्ड का भी मैं एक आईडी रख देता हूँ, आईडी इज इक्वल टू और इनवर्टेड कॉमास के अंदर मैंने इसका नाम रखा जी इवन, और VAL के इवन वैल्यू आनी चाहिए। और इसके बाद अगली ये ऑड रो की भी हमारी इनपुट फील्ड है, इसका भी हमारा एक आईडी होगा ताकि हम इस फील्ड की वैल्यू को भी एक्सेस करें जावास्क्रिप्ट के अंदर। तो इनपुट आईडी जहां पे मैंने इवन वैल्यू लिखा है वहां पे मैं लिख देता हूं जी ऑड VAL के ऑड की वैल्यू, यहां पे उसका आईडी बन गया। उसके बाद हमारी जो अगली फील्ड थी वो टेक्स्ट एरिया की थी। अब हम टेक्स्ट एरिया को भी जो है एक आईडी असाइन कर देते हैं ताकि जब हम टेक्स्ट एरिया को एक्सेस करना चाहें तो हम टेक्स्ट एरिया को जो है आईडी की मदद से उसकी वैल्यू वहां पे एक्सेस कर सकें या प्रिंट कर सकें। तो आईडी इज इक्वल टू यहां पे मैंने इसका लिख दिया है जी डिफ
PLAY प्ले डिस्प्ले, ताकि हम वो जो इसकी वैल्यूज हैं वहां पे या तो डिस्प्ले करवा सकें या वहां से एक्सेस कर सकें, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे डिस्प्ले लिख दिया। इसको हमने सेव कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे जितना मैंने आपको जावास्क्रिप्ट वाला पोर्शन दिखाया है, मतलब आपकी ये जो ऊपर इनपुट फील्ड हैं जहां पे मैंने आईडीज लगाए हैं, तो आप सब ने यहाँ पे जो आईडी लगाई है मैंने, उनको आपने चेंज करना है। एचटीएमएल तो सेम रहेगा सब लोगों का, ठीक है, उसमें टेबल रोव भी वही रहेंगी, उसमें टीडी भी वही रहेंगी, टेबल भी दो बनेंगे, टेक्स्ट एरिया भी बनेगा, एचटीएमएल का कोड जो है वो सब लोगों का सेम होगा। आपने यहाँ पे जो आईडी है वो चेंज करने हैं। जैसे मैंने यहाँ पे टेक्स्ट नंबर लिखा है, तो आप यहाँ पे नंबर लिख सकते हो, टेक्स्ट वन लिख सकते हो, नीचे टेक्स्ट टू लिख सकते हो। तो आपने डिफरेंट वेरिएबल के साथ ये आईडीज चेंज करने हैं, ताकि आपकी असाइनमेंट जो है वो एक यूनिक कॉपी बन सके। इसको करने के बाद यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, तो इससे कोई इफेक्ट नहीं हुआ। तो अब हम जाते हैं नीचे बॉडी वाले पोर्शन के अंदर, वहां पे जाके हम लोग अपना जावा का कोड करते हैं, ताकि हमारी जो फंक्शनैलिटी है और ज्यादा बेहतर हो सके। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ scriptस्क्रिप्ट, क्योंकि जावा का हम जब कोड लिखते हैं तो हम स्क्रिप्ट लिखते हैं, और स्क्रिप्ट का जो टैग है वो एंड पे जाके हम लोग क्लोज कर लेते हैं एक बैक फ्लैश लगा के, और फिर इसके अंदर हम वो सारे का सारा जावा का अपना कोड लिखेंगे। उसके बाद हमने लिखा फंक्शन, एक फंक्शन हमने बनाना है। फंक्शन देखें, फंक्शन का जो नाम है वो हम ऑलरेडी ऊपर लिख चुके हैं जहां पे हमारा बटन है, तो मैं वो नाम जो है वहां ही वहीं से कॉपी कर लेता हूं। ये देखें, प्रिंट टेबल जो है एक फंक्शन हमने बनाना है, तो मैं इसको जो है यहीं से कॉपी कर लेता हूं, ताकि इसके स्पेलिंग के अंदर मिस्टेक्स ना आए, क्योंकि अगर स्पेल भी मिस्टेक होगी तो आपका जो जावास्क्रिप्ट वाला कोड है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो हम जो है यहाँ पे फंक्शन एक मैंने कॉल किया, और फंक्शन को जो है उसके बाद मैंने उसकी जो कर्ली ब्रेसिस है वो शुरू करनी है। ये कर्ली ब्रेफ शुरू कर दी, और फिर इसी तरह इसकी कर्ली ब्रेफ जो है वो एंड करनी है, और इसके अंदर मैंने पूरे का पूरा अपना कोड लिखना है। अब जब फंक्शन शुरू होगा तो हमने सबसे पहले दो वेरिएबल ले लेते हैं, ताकि हम जो है जो ऊपर हमने एक लेंथ एंटर करनी है, और जो हमने ऊपर एक नंबर एंटर करना है जिससे टेबल प्रिंट होगा, तो वो वैल्यूज हमने कहीं पर स्टोर करवानी है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं जी वार, एक वेरिएबल लिया जिसको मैंने नाम रखा जी नम, और सेमी कॉलन लगा दिया। उसके बाद एक वार वेरिएबल लिया जी नम टू, फिर मैंने एक सेमी कॉलन लगा दिया कि यहाँ पे जो है हमारे पास दो वेरिएबल। एक वेरिएबल और लिया जिसके जरिए हम डिस्प्ले करवाएंगे, तो उसका नाम भी जो है मैं डिस्प्ले रखा, और डिस्प्ले लिखने के बाद मैंने इक्वल्स लगाया। इक्वल्स के बाद डॉक्यूमेंट, आपको पता है कि हमारा ये डॉक्यूमेंट डॉट गेट, गेट के बाद ई एल ई एम ई एन टी एलिमेंट बाय, और फिर हम आईडी की मदद से जो है वो एलिमेंट गेट करेंगे और हम डिस्प्ले करवाएंगे। डिस्प्ले आपको पता है कि यहाँ पे मैंने जो टेक्स्ट एरिया है उसके अंदर डिस्प्ले लिखा हुआ आईडी, तो वो वाला जो डिस्प्ले है वो यहाँ पे मैं कॉपी कर लेता हूँ, ताकि हमारी स्पेलिंग मिस्टेक बिल्कुल ना हो। तो हमने ये जो डिस्प्ले वाला वेरिएबल लिया है, इसको हम जो है डिस्प्ले करवाएंगे अपने इस टेक्स्ट एरिया के अंदर, और वो मैंने ऑलरेडी वहां पे लिख दिया है। उसके बाद ये तो हमारा डिस्प्ले वाला हो गया। हमने जो ऊपर वेरिएबल लिए हैं उनको भी हमने कोई ना कोई वैल्यू असाइन करवानी है, तो वो वैल्यू कैसे असाइन करवाएंगे, आप लोग वही जो है लिखेंगे वेरिएबल का नाम नम, और उसके बाद आप लगाएंगे इक्वल्स, और यहाँ पे हम लिखेंगे एन यू एम बी ए आर नंबर, और इसकी समझ लें ये फंक्शन है नंबर का, और इसके अंदर आपने देनी है वही डॉक्यूमेंट डॉट, फिर आपने डालना है गेट ई एल ई एम ई एन टी एलिमेंट बाय आई डी, के आप जो है उस डॉक्यूमेंट के अंदर गेट एलिमेंट आई डी करें, और कहां से करें यहां पे उस को जो है मैं दे देता हूं ऊपर जो हमने सबसे पहले एक टेक्स्ट फील्ड का आईडी डाला था, वो टेक्स्ट फील्ड का जो आईडी डाला था वो यहाँ पे देखें टेक्स्ट नंबर डाला था। तो इस टेक्स्ट नंबर को मैं कॉपी करता हूं और कहता हूं कि यहाँ पे पेस्ट
कि आपने उफ इनपुट फील्ड के अंदर जो आपकी है वैल्यू उफ को गेट करना है। तो यहां पे उसके बाद मैं लगा देता हूं डॉट वैल्यू और इसकी ब्रैकेट को क्लोज करके और यहां पे सेमी कॉलन लगा। इसी तरह हमने नम टू को भी वैल्यू देनी है और नम टू को आपको पता है कि जो यूजर ने लेंथ एंटर की है वो देनी है। तो मैं इसी डू को जो है कॉपी करता हूं, यहां पे पेस्ट किया, नम वेरिएबल की जगह पे नम टू लिखा और उसके बाद वही नंबर रहेगा। नंबर के बाद जो है डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाय आईडी और यहां पे उसका आईडी आएगा उस फील्ड का जिसके अंदर लेंथ एंटर की जा रही है। तो लेंथ वाली का जो आईडी है वो ये है। यहां से मैंने इस आईडी को कॉपी किया और यहां पे आके पेस्ट किया। और जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि ऊपर जहां पे आपका मैंने जहां पे जावा स्क्रिप्ट का आईडीज एंटर की हैं उनके आपने नाम चेंज करने हैं सबके। तो वहां पे जो आप नाम लिखेंगे, देखें मैं ऊपर से ही कॉपी करके आ रहा हूं ताकि आप लोगों को समझ आए कि ऊपर अगर आपने कहीं पर कोई आईडी चेंज किया है तो नीचे भी आपने जहां जहां पर वो यूज हो रहा है तो वहां वहां पर जाकर आपने वही आईडी लिखना है। अगर आप वहां पर जाकर वही आईडी नहीं लिखेंगे तो उससे क्या होगा, उससे आपका जो HTML का कोड है वो तो ठीक रहेगा लेकिन जावा स्क्रिप्ट का आपका कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। यहां तक करने के बाद हमने लिखा जी डिस्प्ले और डॉट आई इनर HTML इक्वल इनवर्टेड कमास और फिर सेमी कॉलन। इसके बाद ये हमारा डिस्प्ले के हमारी जो डिस्प्ले है वो हम HTML के अंदर ही डिस्प्ले करवाएंगे। उसके बाद हमने इसका एक जो है समझ लें कंडीशन हमने एक लगानी है क्योंकि हमें बताया गया था कि अगर हमारी जो नम वैल्यू है वो जीरो आती है या वन से कम आती है तो फिर हमें एक मैसेज प्रिंट होना चाहिए कि इनवैलिड जो है। यहाँ पे हम देख लेते हैं कि असाइनमेंट के अंदर हमें क्या दिया गया है। यहाँ पे था इनवैलिड इनपुट तो हम वो करने के लिए कंडीशन लगाएंगे इफ एल्फ की ताकि हम वो वैल्यू प्रिंट कर सकें। तो यहाँ पे मैंने इफ लगाया और इफ लगाने के बाद ऊपर देखें हमने एक वेरिएबल लिया था नम का, ठीक है, और मैंने इसको कहा नम लेस देन जीरो के अगर हमारा लेस देन जीरो है तो फिर वो हमें जो है एक मैसेज दिखाएगा। या लगाने के लिए और ऑपरेटर यूज करते हैं, और ऑपरेटर के लिए हम दो ये ऐसे सीधी बिल्कुल लाइन लगाते हैं और ये शिफ्ट के ऊपर जो एंटर का बटन है उसके ऊपर है। और लगाया और के बाद हमने लिखा जी नम टू कि हमारा जो वेरिएबल नम है या नम टू है। अब देखें नम वन को हमने वो ऊपर जो टेक्स्ट जहां पे नंबर एंटर किया जा रहा है वो फील्ड दिया है और नीचे लेंथ दिया है। अगर हमारा वो टेक्स्ट नंबर या जो हमारी लेंथ है वो लेस देन या इक्वल टू जीरो के हैं तो फिर वो हमें क्या करके दे, फिर वो हमें एक मैसेज प्रिंट करके दे। ये हमारी इफ की जो है वो ब्रैकेट आ गई, करली ब्रैकेट, इफ के अंदर हमारा एक मैसेज आना चाहिए ALERT अलर्ट और फिर उस अलर्ट के ऊपर हमारा जो मैसेज प्रिंट होना चाहिए वो आना चाहिए इनवैलिड नंबर कि आपका जो नंबर है वो इनवैलिड है अगर यूजर जो है वहां पे गलती से जो है जीरो एंटर कर देता है। तो यहां पे हमने सेमी कॉलन लगाया। अब इसके बाद हमारा आ जाता है जी एल्स वाला पोर्शन। एल्स वाले पोर्शन के अंदर अगर जीरो है तो वो हमें मैसेज देगा कि आपका जो है यहां पे इनवैलिड जो है नंबर है, आप एक वैलिड नंबर एंटर करें। अगर हमारा यूजर वैलिड नंबर एंटर करता है तो वो फिर एल्स वाला पोर्शन एग्जीक्यूट करेगा। अब उस एल्स वाले पोर्शन के अंदर क्या करेगा, उस एल्स वाले पोर्शन के अंदर देखें मैं इसको थोड़ा सा क्लियर करने के लिए मैंने इसके अंदर एंटर डाल दी है। तो उस एल्स वाले पोर्शन के अंदर हम जो है वो वैल्यूज जो हमने गेट की है, एक तो हम ये चेक करेंगे कि हमारा जो ऑड नंबर है या इवन नंबर है तो वो वाली वैल्यूज भी हमने वहां पे प्रिंट करवानी है और ऊपर हमने उनके लिए भी टेक्स्ट फील्ड ली है। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ वार इवन और यहाँ पे मैंने लिखा जी ELEM एलिमेंट, इवन एलिमेंट और फिर यहाँ पे वही डॉक्यूमेंट DOCUMENT डॉक्यूमेंट डॉट गेट ELEMENT एलिमेंट और बाय आईडी और उस आईडी के अंदर मैंने वो वैल्यू देनी है जो मैंने इनपुट फील्ड के अंदर आईडी दी थी ई आई का
आई बड़ा और डी जो है वो हमारा छोटा आता है, तो यहां पे मैंने डी एक बड़ा डाल दिया था। अगर आप ऐसा करेंगे तो यहां से भी गलती हो सकती है, तो आप कोशिश करेंगे जैसे यहां पे मैं लिख रहा हूं वैसे ही लिखें। तो ऊपर जो हमने इनपुट ली है फील्ड इवन के लिए, वहां पे जाएंगे और यहां पे देखें इवन के लिए जो है हमने लिखा था इवन VAL, यही फील्ड मैंने लाकर यहां पर इनवर्टेड कॉमास के अंदर पेस्ट कर दी। अब हमने जैसे इवन की ली है वैसे ऑड की भी लेनी है, तो ऑड की लेने के लिए हमने ऊपर वाली ही रो को कॉपी किया है, नीचे पेस्ट कर दिया है और उसका जो है मैंने रखा है जी, जैसे मैंने इवन एलिमेंट रखा है इसको मैं रख देता हूं जी ODD ऑड, ऑड एलिमेंट और ऑड एलिमेंट ऊपर जो है हमने जो उसकी आईडी ली है ऑड VAL, इसको कॉपी करके मैं यहां पे ले आता हूं ताकि जो इनके अंदर वैल्यूज हैं हम उनको गेट कर सकें या वहां पे कुछ डिस्प्ले करवा सकें। उसके बाद हमने इनको ये वैल्यूज तो हमने गेट कर ली, अब हम इनको इनिशियलाइज करते हैं वार इवन और इसको मैंने इक्वल जीरो, सबसे पहले इसकी वैल्यू जो है वहां पे जीरो आनी चाहिए जब हम उसको रिफ्रेश करें, और उसके बाद वार ऑड और इक्वल जीरो के हमारे जो ऑड और इवन नंबर हैं वो सबसे पहले बाय डिफॉल्ट जो हैं वो जीरो होने चाहिए। और उसके बाद हमने एक लगाना है लूप, लूप लगाने के लिए फॉर लिखा, फॉर लिखने के बाद इफ के अंदर हम डालेंगे कंडीशन VAR डाला और इक्वल हमने डाला जी VAR वेरिएबल I, हमने एक वेरिएबल लेने के बाद I को भी सबसे पहले इनिशियलाइज किया वन से, इसलिए इनिशियलाइज कर रहे हैं क्योंकि जीरो जो है हम लोग पहले इवन और ऑड नंबर्स को दे चुके हैं। I के बाद I लेस देन और इक्वल टू हमारा जो है num2 इसलिए आएगा क्योंकि num1 जो है उसे टेबल प्रिंट होगा और num2 हम लेस देन इसलिए डाल रहे हैं कि फॉर एग्जांपल वो ऊपर जो है जो हमारी टेक्स्ट फील्ड है उसके अंदर डालता है 2, इसका मतलब ये है कि 2 का टेबल प्रिंट हो, और नीचे वो डालता है जी 15 डाल देता है, तो हम यहाँ पे आई को 15 लेस देन या इक्वल टू इसलिए रख रहे हैं कि वो हमारा 15 तक लूप चले या 15 से लेफ्ट तक चले जितना भी उसने नंबर एंटर किया। अब जो हमने लेंथ एंटर करवाई थी वो हमने करवाई थी अपने num2 वेरिएबल के अंदर, तो यहाँ पे मैं num2 डालना हूं कि जितनी उसने लेंथ एंटर की है उससे कम या उसके बराबर जो है हमारा लूप चलना चाहिए और आई को जो है वो प्लस प्लस होना चाहिए। और उसके बाद ये फॉर लूप की जो ब्रैकेट है इसके अंदर जो हमने कंडीशन डाली है वो मुकम्मल हो जाती है। उसके बाद हम उसकी ब्रेसिव डालते हैं और उसके ब्रेसिव के बाद फॉर के बाद हम कहते हैं कि जी यहाँ पे हमने जो ऊपर लिखा है डिस्प्ले, हमें वो डिस्प्ले करवाएगा डिस्प्ले डॉट इनर HTML और इसको प्लस करके इक्वल्स और यहाँ पे हम ब्रैकेट के अंदर जो है नम प्रिंट करेंगे। अब नम देखें फॉर एग्जांपल 3 का पहाड़ा है तो नम जो है यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए। उसके बाद प्लस इन्वर्टेड कॉमास के अंदर जो है हम एक्स डाल देते हैं स्पेस डाल के कि एक्स जो है देखें जब पहाड़ा लिखा जाता है तो सबसे पहले वो नंबर आता है, फिर मल्टीप्लाई का साइन आता है, फिर 1, 2, 3 वो एक काउंटर चलता है, उसके बाद जो है आपकी वो मल्टीप्लाई होके आगे आंसर आता है, तो वही हम यहाँ पे कर रहे हैं। नम देखें नम के अंदर अगर उसने 3 एंटर किया तो वो यहाँ पे 3 आ जाएगा और उसके साथ आगे वो वर्ब की अलामत आ जाएगी और फिर सबसे पहले जो है वो काउंटर चलेगा और आए आएगा, तो यहाँ पे जमा लगा के काउंटर के लिए देखें हमने ऊपर आए लिया हुआ है ऑलरेडी, तो मैंने यहाँ पे आए लिया और उसके बाद फिर जमा लगा के इन्वर्टेड कॉमास के अंदर यहाँ पे मैंने प्लस और फिर मैंने लिखा जी नम, वो जो आपका नम आ रहा है वो, और उसको आपको मल्टीप्लाई करके दे आई के साथ जो आपका काउंटर चल रहा है। उसके साथ फिर हमने इसकी ब्रैकेट को क्लोज किया और प्लस इन्वर्टेड कॉमास के अंदर हमने एक बैक स्लैश डाल के एंड डाल देना है, उससे होगा ये उससे हमारी न्यू लाइन के अंदर के पहली एक डिस्प्ले करेगा, उसके बाद जो है फिर वो हमें न्यू लाइन के अंदर लेकर चला जाएगा। उसके बाद हम लोग जो है इसको खत्म किया और उसके बाद हम लोगों ने आगे चलना है, आगे जो है हमने जो है वो इवन नंबर और ऑड नंबर प्रिंट करवाने थे। उसके लिए बिल्कुल आसान है कि इफ एक कंडीशन लगाएं और आप कहें कि वो जो नम मल्टीप्लाई बाय आई कर रहा है
ये आए, अब नम नम की जगह पे आप फॉर एग्जांपल 3 को रखें और आई की जगह पे 1, पहले 3 मल्टीप्लाई बाय 1 इक्वल 3 आ जाएगा। उसके बाद आपका नम की जगह पे 3 है, आई की जगह पे 2 आ जाएगा, तो आपका 3 मल्टीप्लाई बाय 2 तो वो फिक्स आ जाएगा। अब वो फिक्स को चेक करेगा कि वो ऑड है या इवन है, तो इसके लिए हम देखें नम मल्टीप्लाई बाय आई के, आपकी ये जो नम मल्टीप्लाई बाय आई की वैल्यू आएगी, आप उसको मॉडुलस लें, मॉडुलस 2 लें, उससे आपके पास रिमाइंडर बच जाएगा। अगर देखें 6 आया है तो उसको हमने 2 के साथ तकसीम किया है, तो देखें हमारा रिमाइंडर 0 बचता है, तो इसका मतलब ये है कि ये हमारा इवन नंबर है। अगर हमारी जो है वो नम वाली वैल्यू और है और उसकी जगह पे हमारे पास आंसर जो है वो 7 आया है, अब 2 के साथ जब हम उसको डिवाइड करेंगे तो हमारा जो रिमाइंडर है वो 1 बचेगा, इट मींस कि वो जो 7 है वो ऑड नंबर है। तो हम जो है यही कंडीशन जो है यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं कि अगर नम मल्टीप्लाई बाय आई मॉडुलस 2 इक्वल्स, अगर वो हमारा रिमाइंडर जो है 0 बचता है, तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो जवाब है यहाँ पे वो हमारा जो है इवन नंबर है, और अगर हमारा यहाँ पे रिमाइंडर जो है वो 1 बचता है, तो इसका मतलब ये है कि वो हमारा जो नंबर है वो हमारा ऑड नंबर है। तो यहाँ पे हमने ये इफ की जो ब्रैकेट शुरू की है उसको हमने क्लोज किया, और उसकी ब्रेसिस के अंदर हम लिखते हैं कि यहाँ पे हमने जो एक वेरिएबल लिया है ई वी ई एन का, इवन का, वो हमारा प्लस प्लस हो जाए। कि इवन के अंदर देखें हमने सबसे पहले यहाँ पे 0 से वैल्यू को इनिशियलाइज करवाया है, अगर हमारा कोई रिमाइंडर 0 वाला बचता है तो वो यहाँ पे उसको जो है इवन प्लस प्लस कर दे। इवन प्लस प्लस का मतलब ये है कि पहले 1 कर दे, फिर कोई दूसरी वैल्यू मिली है तो फिर 2 कर दे, फिर 3 कर दे, फिर इसी तरह आगे ऑनवर्ड चलता रह जाए। और उसके बाद हमारी जो है यहाँ पे इफ की जो ब्रैकेट है वो भी हमारी क्लोज हो जाती है। इफ की ब्रैकेट क्लोज होने के बाद फिर हम लगाते हैं एल्फ, कि अगर हमारा ये नहीं होता तो एल्फ के अंदर क्या करे, एल्फ के अंदर जो है वो हमारा ऑड ऑड प्लस प्लस, कि अगर इवन नहीं है तो फिर वो हमारी वैल्यूज को ऑड कर दे और फिर उसको प्लस प्लस कर दे, और उसके बाद जो है हम लोग अपनी इफ वाली कंडीशन से जो है वो बाहर आ जाएंगे, और इस बाहर आने के बाद जो है हम लोग यहाँ पे करेंगे इफ के बाद हम लोग इवन वैल्यू को और हमारी जो ऑड वैल्यूज हैं उनको प्रिंट करेंगे। उनको प्रिंट करने के लिए जो है हम यहाँ पे लिखते हैं इवन ई वी ई एन, इवन ई एल एम, हमने ई एल ई एम डॉट डॉट वैल्यू और इक्वल्स डालने के बाद हमने ये जो ऊपर इवन लिया है उसको ही हम नीचे प्रिंट करवा देंगे। इसी तरह हमने इवन प्रिंट करवाने के बाद हमने ऑड को भी प्रिंट करना है, तो यहाँ पे ओ डबल डी ऑड लिखेंगे तो वो भी हमारा प्रिंट हो जाएगा, और इसी तरह हमारी यहाँ पे जो ब्रैकेट है वो भी क्लोज हो जाएगी जो हमारी फर्स्ट वाली थी। हमने इसको सेव किया, सेव करने के बाद ये सारा जावास्क्रिप्ट का कोड करने के बाद हम वापस अपने वेब पेज के ऊपर आते हैं और इसको करते हैं रिफ्रेश। रिफ्रेश करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, डालते हैं एंटर टेबल नंबर, वो हमने फिक्स डाला, एंटर टेबल लेंथ वो हमने 12 डाली, जनरेट टेबल के बटन के पे क्लिक किया, तो यहाँ पे देखें आपके पास टोटल इवन नंबर जो है वो 12 आ गए, टोटल ऑड नंबर 0 आ गए, और नीचे वो टेबल आपका प्रिंट हो गया। अब यहाँ पे देखें यहाँ पे सारी जितनी भी वैल्यूज हैं वो आपकी इवन है, तो अगर यहाँ पे मैं जो है इसी टेबल के अंदर डालता हूँ 0 वैल्यू और नीचे भी 0 वैल्यू डालता हूँ, टेबल जनरेट के बटन पे क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे देखें हमारे पास आ गया कि इनवैलिड नंबर, ये भी हमारी एक असाइनमेंट की रिक्वायरमेंट थी। और यहाँ पे फिर देखें मैं दोबारा नए सिरे से इसको रिफ्रेश करके दोबारा नई वैल्यू डालता हूँ, हमने 3 डाला और यहाँ पे मैंने इसे 15 डाला कि 3 का टेबल प्रिंट करे 15 तक, तो यहाँ पे टेबल जनरेट बटन पे क्लिक किया, आप देखें यहाँ पे इवन वैल्यूज भी हमारी 7 है और ऑड वैल्यूज जो है वो हमारी 8 आ गई, और नीचे वो हमारा टेबल प्रिंट हो गया। तो दोस्तों
ये थी हमारी असाइनमेंट। मुझे उम्मीद है कि जैसे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप समझाया है, आप वैसे के वैसे अपना कोड करेंगे और इंशाल्लाह आप अपनी असाइनमेंट बना लेंगे। अभी इसके अंदर कुछ चीज़ें और बाकी हैं, वो मैंने खुद छोड़ दी हैं ताकि असाइनमेंट कॉपी ना हो। आपने इन टेबल्स को भी कलर करना है, तो वो कलर मेरे ख्याल में आप लोग अगर मेरा HTML का कोर्स सीख के आए हैं तो ये जो टेबल कलर है वो आप आसानी से कर लेंगे। तो इस तरीके से आपने जो है अपनी ये असाइनमेंट CS101 की असाइनमेंट नंबर 3 जो है वो कंप्लीट करने हैं, और हमारी इस तरीके से हमारी असाइनमेंट भी कंप्लीट हो जाती है और फिर आपने जो है वो अपनी सबमिट करवानी है। दोस्तों ये थी हमारी आज की असाइनमेंट CS101 की असाइनमेंट नंबर 3। मैं आप लोगों को फिर बताता चलूं कि मैंने एक नया चैनल 24/7 टीचर्स ऑनलाइन शुरू किया है। उसका URL जो है आपको नीचे नज़र आ रहा है, www.youtube.com/teachersonlineforyou। आप वहां पे जाइए, वहां पे CS101, MGT101, CF201, MGT201, HTML, JavaScript, Office और बहुत सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं, और आप उनसे भी फ़ायदा उठाएं। आप CS101 में अगर अच्छे नंबर लेना चाहते हैं तो आप इस चैनल पे ज़रूर जाएं, और वहां पे 3 सीरीज CS101 की, HTML की और JavaScript की, आप इन तीनों सीरीज को ज़रूर सुनें और आप अपने वहां पे CS101 के अंदर अच्छे नंबर ले सकते हैं। दोस्तों मोफिन भाई को इजाज़त दें, मिलते हैं अगली किसी एक असाइनमेंट सॉल्यूशन या GDP सॉल्यूशन की वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए मोफिन भाई को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।